इस कौवे ने लालच में आकर अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी। जो माँ फैल्कन के आने से पहले कौवा एक अंडे को तोड़कर खा जाता है, तभी कौवे को फैल्कन के आने की आवाज सुनाई देती है। कौवा तुरंत वहां से 9-2-11 हो जाता है और जब कुछ समय बाद माँ फैल्कन अपने घोंसले में वापस आती है तो अपने टूटे हुए अंडों को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होती। माँ फैल्कन को पता चल चुका था कि इसके पीछे किसका हाथ है। माँ फैल्कन शिकारी को पकड़ने की योजना बनाती है। फैल्कन को पता था कि लालची कौवा एक बार फिर घोंसले में जरूर आएगा और जैसे ही कौवा घोंसले में घुसता है वैसे ही माँ फैल्कन पीछे से